किनवुड कंपनी का रेफ्रिजरेटर यूज्ड कंडीशन के अंदर फॉर सेल है। ऑन टॉप रेफ्रिजरेटर है, 15 क्यूबिक फीट है, KRF 398 NF इसका मॉडल है। जो फ्रीज़र साइज़ है वो परफेक्टली वर्किंग है, जबकि फ्रिज साइज़ थोड़ी बहुत लिटिल बिट कूलिंग है। उसकी गैस चेंज करानी है या कुछ सर्विस वगैरह करानी है, मतलब काम कराने वाला है। DHA फेज 6 कराची इसकी लोकेशन है। 21,000 रुपये इसकी डिमांड है। बाकी आप दोस्तों के सामने, अगर आप दोस्त लेना चाहते हैं तो इसके ओनर की डिटेल पहले कमेंट के अंदर है, आप उससे मज़ीद डिटेल ले सकते हैं। शुक्रिया।